बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की रेसिपी है मैं शामी कबाब। किसी का ऑर्डर आया हुआ है तो मैंने कहा चलो आप लोगों से भी आप लोगों के साथ भी शेयर कर लूँ। तो मैं ये शामी कबाब के लिए रखने लगी हूँ। ये ले लिया है मैंने, 1 पाव दाल ले ली है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक गिलास के तकरीबन 1 गिलास पानी डाला इसमें। प्याज मीडियम साइज की मैंने एक ले ली है। बिस्मिल्लाह। साथ ही सारा कुछ डालूंगी मैं। ज़्यादा प्याज नहीं डालना क्योंकि फिर वो ढीले ढीले बन जाते हैं, पकते ही नहीं है सही। और थोड़ा सा ये एक्स्ट्रा पड़ा हुआ था, ये भी डाल देना। अदरक के 2 पीस मैंने ले लिए हैं। वैसे तो वो मैं पिसा हुआ पेस्ट भी था तो, लेकिन मैंने कहा फ्रेश डालती हूँ। धो के हम लोग फ्रिज में रखते हैं, जो चीज़ भी है फिर निकाल के यूज़ कर लेते हैं हम लोग। कुछ धो के रखते हैं, कुछ धो लेते हैं जब यूज़ करते हैं। ये भी हो गया। हम डालने लगे लहसुन। 15 से 20 जगह होंगी ये। डाल दिया। लहसुन का पेस्ट था लेकिन मैंने डाल दिया। हमने डालने लगे हूँ ये मसाला शामी कबाब। पूरा एक पैकेट, पूरा पैकेट डालूंगी मैं। और घर की मिर्चें डालूंगी थोड़ी सी मैं। ये भी हो गया। अब मैं डालूंगी इसमें तकरीबन मैंने डालना है 3 पाउंड डालना है मैंने इसमें चिकन। ये मैंने रात को धो के तो ये काट के रख दिया था साफ करके। कुछ कीमा बनाना है और कुछ ये शामी कबाब के लिए। हाथ ठंडे हो गए मेरे। उफ। अभी नमक नहीं डाला, नमक डालूंगी मैं। दाल थोड़ी डालनी है तो चिकन ज़्यादा होना चाहिए। वन टेबल स्पून डाल रही हूँ मैं। दालचीनी की स्टिक है ये 3। कुटी हुई मिर्चें डालूंगी। टू टेबल स्पून डालेंगे कुटी हुई मिर्च। बड़ी इलायची डालने लगी हैं, तोड़ के डालेंगे। तीन डाली है मैंने ये। कुटा हुआ मसाला डालूंगी मैं इसमें।
1 टीस्पून ये है, टेबल स्पून है लेकिन आधी डाली है मैंने। थोड़ा सा ज़ीरा, ये भी टीस्पून इतना डालेंगे। हल्दी बस। अब इसको रख देंगे, अच्छी तरह दाल और चिकन गल जाएगा तो फिर इसको हमने चॉप कर लेना है। चेक करते हैं। तीन 3.5 पाउंड मेरा ख्याल होगा चिकन, और 1 पाव मैंने इसमें दाल डाली है। मतलब 1 पाउंड से कम है दाल। शामी कबाब का हो गया, ऐसे दबा के सारा कर लिया। क्योंकि चिकन बोनलेस थी, हड्डी तो थी नहीं इसमें। सारा मैंने कर लिया, धनिया भी डाला, हरी मिर्चें भी डाल दी हैं मैंने। बस अब ये तैयार है, और 2 अंडे डाले हैं इसमें। सब कबाबों के लिए तैयार है ये। मैं कबाब रेडी करती हूँ। ये देखिए, सख्ते हाथों में दर्द हो गया इसको कोट के। सारा तैयार हो गया। अब मैं इसको फ्रिज में रखूँगी 1 घंटे के लिए, उसके बाद फिर कबाब बनाऊँगी इसके। डाली हैं, कुछ मैं बना रही हूँ। सारे मैं इसी तरह बना लूँगी शामी कबाब। ये हमारे पीछे वाले साइड पे निकले हुए हैं, ये साथ आस-पास हम लोग जगह बना रहे हैं यहाँ पर। हर गर्मियों में फिर सफाई करते हैं, घास काटते हैं। फिर ये हमने टाइल रखे हैं, इनके अंदर मिट्टी लानी है, आज मिट्टी डाल के डालेंगे। और फिर इसके अंदर वो जो मैंने टमाटर के बीज वगैरह, भिंडी के सब लगाए, जब पौधे निकलेंगे तो फिर इसमें हम लगाएंगे। क्योंकि हमारे इधर बैक साइड में पानी बहुत ज़्यादा है इस तरफ ना, तो इसमें डाल लेंगे मिट्टी तो थोड़ा ऊंचा रहेगा, पानी नहीं आएगा। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना। ये देखिए हमारे कबूतर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।